ये है मेरा प्रोफेशनल GWS 600 मिनी ग्राइंडर मिनी कटर, बॉश कंपनी की तरफ से जो आता है। ये बॉश का सबसे छोटा ग्राइंडर है और 11,000 RPM नो लोड, और इसकी मोटर 670 वाट की है। और ये ऑनलाइन प्राइस इसका हैगा 2,000 रुपये, और मैंने इसको ऑफलाइन बाय करा है जिसका प्राइस मुझे पड़ा 1,900 रुपये। और अगर आप ऑनलाइन या ऑफलाइन जैसे बाय करें, इसको ज़रूर देख लेना, इसकी सील को, ये हमेशा पैक होनी चाहिए। ये मैंने ऑफलाइन बाय करा था, मैंने चेक करा था पहले, और ये उस टाइम पे मैंने इसको खोला था। ये है इसका मैनुअल, ये इसका वारंटी कार्ड है, 6 मंथ वारंटी। और ये है इसका प्रोटेक्टिंग गार्ड, और इसके अंदर और थोड़ी सी एक्सेसरी है। और ये है मेन ग्राइंडर, और इसके अंदर कुछ नहीं है। तो ये ग्राइंडर मेड इन इंडिया है, बेंगलोर में बना। ये कंपनी बॉश जर्मन की है, जर्मनी की कंपनी है ये ओरिजिनल। और ये इसके बॉश कंपनी के इंडिया में बनते हैं, इंडिया के लिए इंडिया में बनते हैं। और ये मेड इन इंडिया है, बेंगलोर में बना हुआ। 670 वाट की इसकी मोटर रहेगी, 11,000 RPM पे, बॉश का सबसे छोटा ग्राइंडर। बहुत अच्छा है ये इसकी एक्सेसरीज। इसका हैंडल है, अंदर से खाली है। चाबी, प्रोटेक्शन गार्ड, और ये साइड से ऐसे लगता है। प्लास्टिक का बना है, और ये इसका मेटल का है, पर इसके ऊपर किसी टाइप का पेंट चढ़ा हुआ है, जिसकी वजह से ये थोड़ा अजीब सा लगता है देखने में। पूरा मेटल नहीं लगता है, प्लास्टिक लगता है, पर ये मेटल ही है। शायद से इसमें करंट ना, इसलिए इस पे ऊपर किसी चीज़ की परत चढ़ाई हुई है पेंट की। जब मैंने इसको पहली बार देखा था, मुझे लगा था ये नकली क्वालिटी का आएगा, फिर मेरे को पता चला कि ये ओरिजिनल हैगा, और ये आता है सब में। अब इसमें बेट लगा सकते हैं, 4 इंची का ग्राइंडर है ये, 4 इंची तक के इसमें ब्लेड लग सकते हैं। और ये तो बहुत खतरनाक है, मैं इसको यूज़ नहीं करूँगा। मैं इसका स्टैंड मंगाऊंगा जब उसमें इसको यूज़ करूँगा। अभी इसी यूज़ करेंगे। इसको लगाने के लिए ये 2 नट मिलते हैं साथ, तो ये इसमें देख रहे हो आप ग्रुप का बना हुआ है, तो इस नट इसके अंदर भी आएगा, तो इसमें फिट होता है। अब ये जिस तरफ स्टिकर लगा हुआ है वो अंदर की साइड लगेगा, और ये जो छोटा सा बाहर की नट निकला हुआ है ऊपर रहेगा। कसने के बाद इसको और टाइट करने के लिए पीछे एक बटन है, इसको दबाना है बहुत टाइट से।
केबल 2 मीटर बड़ी है। और इसको खोलते हैं, इसको चेक करते हैं। बहुत ज़्यादा लग रही है, कुछ दिन हो जाएंगे चलाते हुए, इसकी आदत पड़ेगी। अभी ऐसी एक और ग्राइंडर था ब्लैक एंड डैगर का ऑनलाइन, पहले मैं वो लेने वाला था, फिर मैंने उसके रिव्यूज पढ़े। इसके रिव्यूज में सब लोग लिख रहे थे कि इसके पार्ट्स नहीं मिलते हैं, और वो इससे 300 रुपये सस्ता मिला, 1700 रुपये का था वो। और वो उसकी मोटर भी 820 वाट की थी, देखने में भी अच्छा था वो, पर इसके जब पार्ट नहीं मिलते तो किसी काम करना है, इसलिए मैंने ये लिया। अगली वीडियो में मैं इसका स्टैंड मैंने ऑर्डर कराया ऑनलाइन, इसका स्टैंड आएगा वो मैं उसके साथ बनाऊँगा। स्टैंड में फिर हम ये ढीला लगता है, इसको टाइट करना पड़ेगा। उसके स्टैंड के साथ फिर मैं इस वाले ब्लेड का यूज़ करूँगा लकड़ी काटने के लिए। अभी मैं बिल्कुल नहीं लगाऊंगा, बहुत खतरनाक है ये। ठीक है, फिर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना। बाय बाय।